एक इंसान जैसा दिखने वाला कुत्ता टॉमी रोज स्कूल जाता था, लेकिन पढ़ाई में बहुत कमजोर था, इसलिए वो फेल हो गया। अगली क्लास में बच्चे उसे चिढ़ाने लगे, फेलो कुत्ता। टॉमी दुखी हुआ, लेकिन हार नहीं मानी। उसने दिन रात मेहनत की, सबसे पहले स्कूल आता और सबसे आखिर परीक्षा आई, और इस बार सब हैरान रह गए। टॉमी क्लास में टॉपर बन गया। टीचर्स खुश हुए और बच्चे चुप। समय बीता, टॉमी मेहनत करके बड़ा, समझदार और अमीर बन गया, जबकि जो बच्चे उसे चिढ़ाते थे वही पिछड़ गए। कहानी बताती है, मेहनत सब बदल देती है।